Hello and welcome. You're watching the News Hour Agenda. I'm Padmaja Joshi. Between the 17th and 19th of December this year, a congregation was organized in Haridwar in Uttarakhand. Here, people from the right-wing fringe gathered and said things from the stage that can't even be called bigoted. It was pure, unadulterated bile. It was hate speech, vitriol against minorities, a call to arms. Just pure hate. The kind of things that we don't even deem fit for playing out for civilized society. The question though is, why are these people, all of whom are on camera, some of whom are repeat offenders, many of whom have been known to give hate speech in the past. In fact, people like Yati Narsinghanand have multiple FIRs against them. Yet, they say these things, it's out in social media, it's out there in the public, and not even an FIR has been filed against them. Everyone knows what the content of their speech is. So can this ever be allowed to pass in the name of religion? In a true secular democracy that our country is, can this hate speech go unpunished? You're watching the News Hour at 10, debate number 1, on Times Now, Super Prime Time. The most important thing is that never ever in any country, least of all India, can this be allowed to pass in the name of religion, which is why there will be and are voices rising from everywhere saying this is not in our name. Joining us, social activist Srijit Panikkar, Mahamandaleshwar of Niranjani Akhara, pardon me, Annapurna Ma, she was one of the speakers at that summit, and Anand Swarup Maharaj of the Sambhavi Dham, also another speaker at that summit, is with us. Anand Swarup Maharaj, I want to start by asking you, in one of your speeches, you start by saying ki yahan se jo manthan hoga, usko elected governments ko manna padega. UP Uttarakhand, the governments may be elected, but they will have to listen to us. In that sense, you are challenging the very idea of our country being a democracy, an elected democracy. नहीं, मैं कोई डेमोक्रेसी को चैलेंज करने वाला व्यक्ति नहीं हूं. डेमोक्रेसी को मैं मानने वाला हूं. और अभी जो वहां पे कही गई बात, जो धर्मादेश की बात हमने किया, और कभी भी जो राज सत्ता है वो धर्म सत्ता को साथ लेकर के चलती है. धर्म सत्ता हमेशा राज सत्ता को अच्छी सलाह देती है. मैंने जो धर्मादेश की बात कही वह उस संदर्भ में था कि हरिद्वार जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का बाइलाज है वो ये कहता है कि हरिद्वार में गैर हिंदुओं का प्रवेश वर्जित है. कोई जमीन नहीं खरीद सकता, कोई व्यापार नहीं कर सकता, क्योंकि यह तीर्थ क्षेत्र घोषित है 1915 में पूज्य मदन मोहन मालवीय जी के द्वारा. और यही बात उस मेरे भाषण में कही जा रही है. मैं उस कार्यक्रम में केवल उसी सत्र में था, फिर मुझे चूंकि काशी कार्यक्रम में जाना था मैं वहां चला गया था. क्योंकि आप जिस हमारा मंच कहना पे यह है कि आप जिस जब मंच ऐसी पे थे, एक सेकंड आपको रोकना चाहूंगी. पहले सिर्फ आपने जो चीज बोली है उनके बारे में बात करते हैं. आपने ये बोला है कि मैंने होटल ओनर्स को बोल दिया है कि हरिद्वार में कोई क्रिसमस और ईद अगर मनाएगा तो उनको अपने खिड़कियों की और अपने जमीन जायदाद की रक्षा करने की सोच लेनी चाहिए. क्यों? क्या कोई अपनी मर्जी से ईद या क्रिसमस नहीं मना सकता हमारे देश में? ये तो धमकी है, ये तो खुली धमकी है. नहीं नहीं नहीं, देश नहीं है वो देश नहीं है मैडम, धमकी नहीं है वो सलाह है उनको. और अगर आपने उसको प्रोपोगेट करके धमकी बना दिया है तो ये ठीक नहीं है. सर आपने बोला होटल मालिकों को, और होटल मालिक फिर हमसे मिलने आए. महाराज जी कोई भी किसी को आप कहेंगे कि अपनी खिड़कियां बचा के रखिए तो वो आपसे मिलने ही आएंगे ना. ये तो धमकी है. मुझे ये तो धमकी है अगर आप कह रहे हैं कि अगर क्रिसमस या ईद मनाएंगे तो अपनी खिड़की और अपनी प्रॉपर्टी की रक्षा कर लीजिए. उन्होंने बताया, सुनिए नहीं, मैंने जो बात कही वो यही था उनको. और उसको अगर कोई धमकी भी समझ रहा है तो समझता रहे. देखिए क्या है, हम डेमोक्रेटिक कंट्री में रहने वाले पढ़े लिखे महात्मा हैं,
मैंने स्वयं LLB किया हुआ है और कानून जानता हूं कि कानून के दायरे में कौन सी बात कब कही जाती है। मुझे कानून न पढ़ाया जाए, नहीं मैं कानून मैं जो कानून बात आपको कोई नहीं पढ़ा सकता, आप तो LLB किए हुए हैं, तब तो ये और भी डरावनी चीज है। अगर आप मैन ऑफ लॉ हैं और आप ऐसी चीजें कह रहे हैं, आपको नहीं लगता कि आपके शब्द धमकी हैं? हरिद्वार में क्या ईद मनाने की इजाजत नहीं है, क्रिसमस मनाने की इजाजत नहीं है? आप इतना बता दीजिए, आप तो लॉ जानते हैं, हरिद्वार में क्या ईद और क्रिसमस नहीं मनाया जा सकता? बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल इसको पढ़ के आना चाहिए था आपको, बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है। हरिद्वार हिंदुओं का तीर्थ स्थल है और 1915 से और आज तक है, वहां कोई गैर हिंदू जमीन नहीं खरीद सकता, अपने त्योहार नहीं मना सकता, अपनी पूजा पाठ नहीं कर सकता। अब आप बद्रीनाथ मंदिर में नमाज पढ़ेंगे और हम स्वीकार करेंगे उसको? ये किस लॉ में लिखा है आप बता देंगे? ये किस लॉ में लिखा है महाराज जी? वहां पर कोई जमीन ना खरीदे ये अलग बात है, वो डोमिसाइल का अलग बात है, वहां पर कोई त्योहार नहीं मना सकता, ये किस धर्म में लिखा है, किस लॉ में लिखा है? डोमोसाइल नहीं है वो डोमोसाइल नहीं है, उसी लॉ में लिखा है, बाइलाज उठा करके उसका पढ़िए, म्युनिसिपल का, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ हरिद्वार का जो बाइलाज है उसमें स्पष्ट शब्दों में लिखा है कि 5 बजे के बाद गैर हिंदुओं का परिभ्रमण भी मना है, वहां कोई वहां रह नहीं सकता, रात्रि विश्राम नहीं कर सकता, व्यापार नहीं कर सकता और कोई किसी तरह का, चूंकि वह तीर्थ स्थल घोषित है मैडम, यही मैंने श्रीजीत पानेकर जब यहाँ सो द आर्ग्यूमेंट बीइंग, एक सेकंड इसको एड्रेस कर लेते हैं, द आर्ग्यूमेंट बीइंग मेड इज दैट दे आर गोइंग प्योरली बाय द लॉ एंड दिस वाज नॉट अ थ्रेट। नो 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 पद्मजा, आई एम शॉक्ड बाय द फैक्ट, और रादर आई शुड से आई एम शॉक्ड बाय द फैक्ट दैट मेनी ऑफ द पीपल हु क्लेम टू बी एजुकेटेड एंड हु हैव यू नो लॉ डिग्रीज आर स्टिल इल इन्फॉर्मड अबाउट द कॉन्सेप्ट ऑफ इंडिया एंड दैट दे हैव यू नो मेजर मिसकंसेप्शंस अबाउट आवर कॉन्स्टिट्यूशन इज व्हाट आई अंडरस्टैंड। इंडिया you have to understand primarily is that it's not a religious country, it's a pluralistic country, we have plenty of space to accommodate all types of divergent beliefs, all types of ideologies and all types of people. Now it is not the generosity granted by one community to the other communities or by one religion to other religions, but it is a right which was well deliberated and articulated by the constitution makers and granted lawfully to every individual in the country. So when you claim to be a person who has a law graduation, you have to understand what the concept of India stands for and what the constitution stands for. So if you are saying that there is some bylaw in the municipal corporation which actually prevents these things, the gathering of other communities say past 5 p.m. or they cannot sell, then you have to understand that it does not stand legal scrutiny. It could be a different thing that nobody has actually challenged that in a court of law, but you as a law graduate must have the sense to understand that this is not applicable in a country which goes by a constitution which treats all people alike. Our ethos, what are the Hindu ethos? Our ethos are built on the concept of Vasudhaiva Kudumbakam. It does not mean that it's only a Hindu family, but the world is a family. And the world includes a congregation of all types of people. Padmaja, I am reminded of a Madras High Court verdict a few weeks ago that you cannot ban a Hindu procession in areas that are densely populated by Muslims. Exactly. It is for the same reason that this country is for everyone, and that principle applies not just in Madras, but everywhere in the country. And Muslim sir, festivals when you can be celebrated are speaking of such exclusionist things, even if you talk about some bylaw in Haridwar, आप हमारे जो आइडिया ऑफ इंडिया है, द प्लूरलिस्टिक आइडिया ऑफ इंडिया, उसको डिस्ट्रॉय कर रहे हैं. And that is going to be held up as an example of how India is bigoted. आप जो बोल रहे हैं ना, लोग ये सोचते हैं कि ये भारत सोचता है, ये आपकी सोच है, ये भारत की सोच नहीं है. पूरे भारत में हरिद्वार हो या हरियाणा हो, वहां पर हर त्योहार मनाया जाता है महाराज जी. देखिए हरिद्वार मैं वही बात कह रहा हूं. देखिए हरिद्वार में ज्वालापुर आता है, ज्वालापुर में मस्जिद है, वहां नमाज होते हैं. मैं कोई बात, हम जिस पर्टिकुलर हरिद्वार म्युनिसिपल की बात कर रहे हैं, जिस बाइलाज की बात कर रहे हैं, वो तीर्थ स्थल घोषित है, मंदिर घोषित है. सर अभी श्रीजीत पानेकर ने बताया कि कोर्ट के अंदर ये अर्जी गई थी कि जो मुस्लिम बाहुल्य इलाके हैं वहां पर हिंदू कोई प्रोसेशन ना निकले. फिर तो हमारे देश में यही हो जाएगा, जहां पर कोई मेजोरिटी में है वहां पर किसी और रिलीजन का कोई त्योहार ही नहीं होगा. यू विल मेक अस इनटू सम काइंड ऑफ रिलीजियस गेटोज ऑल ओवर आवर कंट्री. दैट इज नॉट द वे वी कैन फंक्शन सर.
खैर एनीवे इसका अगर आप कह रहे हैं कि ये लॉ है, इसका फैसला तो अल्टीमेटली कोर्ट के अंदर ही होगा, बट दिस कैन नॉट बी अलाउड इन अ डेमोक्रेसी, इन अ सेक्युलर डेमोक्रेसी। दैट बीइंग सेड, आप जिस मंच पर थे, आप जिस उसमें थे, जो तीन दिन का ये धर्म संसद बुलाई गई थी, वहां पर कई लोगों ने ये भी कहा है कि यहां पर हम इस्लामिक जिहाद के खिलाफ लड़ रहे हैं और लोगों को जो है बच्चे पैदा करने की इजाजत नहीं होनी चाहिए। क्या आपको लगता है कि जो बातें वहां कही गई मंच पर, आप उनसे इत्तेफाक रखते हैं? देखिए, मैं अपनी बातों से इत्तेफाक रखता हूं, मैं उसकी अपना पक्ष रख रहा हूं, और वक्ता सभी वहां स्वतंत्र थे। वक्ता जो बोल रहे थे वो अपने उनके अपने मंतव्य थे। मैंने लास्ट में धर्मादेश की बात कही, वो अभी धर्मादेश हमें प्राप्त नहीं हुआ कि क्या उसका कंक्लूजन था। मैं आपसे एक चीज और पूछना चाहती हूं, जिसको कहते हैं कैजुअल बिगेट्री। आपकी जो स्पीच थी ना, उसमें बीच में लाइट चली गई, आपने कहा कि ये भी एक इस्लामिक कंस्पिरेसी है। आपको लगता है कि इस तरीके की चीजें बोली जानी चाहिए देश में, कि लाइट चली गई? आप कह रहे हैं कि ये तो इस्लामिक कंस्पिरेसी है, जिहादी कंस्पिरेसी है हमारे खिलाफ। बिल्कुल, देखिए क्या है? आप नहीं, मैं ये बोल रहा हूं कि इसी देश में अभी अभी जल्दी ही एक हिंदू को फावड़े से काट दिया गया, हो गया ना, इसलिए वो हिंदू था। एक भी कोई भी सर, इसका मतलब ये नहीं है कि आप जाकर के किसी एक धर्म विशेष के खिलाफ बोले कि वो हमारे खिलाफ षड्यंत्र कर रहे हैं, उनको बच्चे पैदा करने का हक नहीं है, उन्हें जाकर के ईद मनाने का हक नहीं है, अगर ईद मनाएंगे तो आप फिर देख लीजिएगा, वो रोज हमारे आपको हक नहीं है हमारे। मैडम, आप एक बार कमेंट पढ़िए, जो आपने अभी ट्वीट किया है ना, उस पर कमेंट पढ़िए हमारे खिलाफ किस तरह की भाषा का प्रयोग किया गया है। तो आप पुलिस में जाइए सर, सुपारियां दी जा रही हैं, आप पुलिस में जाइए, क्या कर रहे हैं वो तो देखिए ना मैडम, आप पुलिस में जाइए, कमेंट सबके ऊपर होते हैं। देखिए, अब हमको कोई यहां पे घेर लेगा, सुनिए, अगर कोई यहां पे घेर लेगा मुझे, तो मैं पुलिस को बुलाने जाऊंगा, तो पहले उससे प्रतिरोध करूंगा। आप बताइए क्या करना चाहिए। ये प्रतिरोध की बात नहीं हो रही थी, ये प्रतिरोध की बात नहीं हो रही थी, ये वायलेंस को एक कॉल था, इट वॉज अ कॉल टू वायलेंस। ये आप सिर्फ सेल्फ डिफेंस की बात नहीं कर रहे हैं, ये आप वायलेंस की बात कर रहे हैं, रक्षा और ये धर्म के नाम पे आप कर रहे हैं। मैं एक मिनट, मैं अन्नपूर्णा, जो अन्नपूर्णा माँ है, उनसे भी पूछना चाहती हूँ बात की, और हम धर्माचार्य हैं, इसलिए हमने हमारा काम है किया हमने जी। मैं एक मिनट, जो अन्नपूर्णा जी हैं, उनसे पूछना चाहती हूँ। आपने जो कहा वो और भी ज्यादा प्रॉब्लमैटिक है, और क्योंकि आपको अंग्रेजी भी समझ में आती है, आपको मैं कोट करना चाहती हूँ जो आपने बोला अंग्रेजी में ट्रांसलेट करके। इफ यू वॉन्ट टू एलिमिनेट देयर पॉपुलेशन, देन किल देम, किल 20 लाख्स ऑफ देम, देन वी विल बी विक्टोरियस एंड गो टू जेल। मैम, व्हाट यू आर सेइंग इज बेसिकली पनिशेबल बाय अ जेल टर्म। हाउ कैन यू गिव अ कॉल टू किल 20 लाख पीपल फ्रॉम अ स्टेज? Why can't we give a call? Madam, I am sorry, you are pointing out me, you are pointing the Sanatani's guru, you are pointing the Hindu gurus. Ma'am, why don't you point out the OSC? Let's just safely say you are speaking for yourself. You do not speak for a religion and for Sanatanis at large. Yeah. There are plenty, hundreds, millions, and problem, a majority. And problem. I would hazard a guess that 99.99999% of Sanatanis and Hindus are recoiling in horror at what you have said. Listen to me. You realize that what you have said is punishable by a jail term. Please, no. Yes, I have realized. I with my open eyes and ears speak and accept that what I have asked is true, and I am on my words. You think this is religion? Maniji was asking. You think this is religion? This is a democratic. You think this is religion? Our constitution. To ask for the murder of 20 lakh people. This is religion. This is our duty, my dear. Where? No. It's. Try to understand why you are taking into the other way. I'm not taking any other way, ma'am. आप मेरी भावनाओं को, मेरे वक्तव्य को यदि गलत ले जाए, नहीं, you are taking in the other way. What I'm भावनाओं से नहीं चलता धर्म, अगर आप ये कह रहे हैं ये सनातन धर्म का हिस्सा है, आप बताइए कहाँ सनातन धर्म में ये लिखा हुआ है? ये कहाँ सनातन धर्म में लिखा है? कहाँ सनातन धर्म में लिखा है? गीता पढ़िए मैडम, जब जब धर्म की हानि होगी हम लड़ेंगे, हम मारेंगे भी। आप गीता को पढ़िए, आप श्री कृष्ण
भगवान को सुनिए और हम उसी की बात कर रहे हैं। ये धर्म संसद थी जहां पर हमने आह्वान किया था कि हमारे युवाओं को गीता के उपदेश के साथ चलना होगा और कोई भी व्यक्ति जो भारतवर्ष की अस्मिता को खंड खंड कहां लिखा हुआ है कि आप किसी को बोलिए कि तलवार उठा के युद्ध और में, कश्मीर जो में हमारी डेमोक्रेसी है उसमें बहुत फर्क है मैडम। ये कश्मीर में जब पूछ के मारा गया तब आपकी डिबेट क्या थी? हमारी डिबेट बहुत सही थी और अगर आपको लड़ने और मारने का इतना शौक है तो आप जहां पर युद्ध हो रहा है बॉर्डर पे वहां पे जाइए, धर्म के खिलाफ आप जाइए बॉर्डर पे और वहां पे लड़िए। आप धर्म के खिलाफ हरिद्वार में बैठ के क्यों भाषण दे रहे हैं मैडम? वी विल किल एंड वी आर ऑन आवर वर्ड्स। Okay, we are just getting news. I'm just being told, and I think this is a very welcome development. Ma'am, well, you may insist that you are going to kill, but the good news is, Srijit Panikkar, that we've just been told that an FIR has been registered against the whole lot of people who was present over there, and it shouldn't stop over here. Because, correct me if I'm wrong, these are very stringent sections of the law that should be applied against the whole host of people who are not just sitting in Haridwar, but are sitting right now on national TV and are propagating hate. Srijit Panikkar. Absolutely, absolutely. Padmaja, let us not be misguided by these vile speeches. This is not Hinduism. I am a Hindu. I am a practicing Hindu. And I do stand for a lot of Hindu causes as evidenced by a lot of debates I have participated on national television, including Times Now. Having said that, why should I have a problem when the Muslims or the Christians or the Sikhs or other communities celebrate their festivities, their festivals? If you object to that, you are against democracy, you are against the constitution, and you are against anything and everything that the concept of India and the concept of Hinduism stand for. Such atrocity cannot be entertained at any cost, Padmaja. This is not a flame speech. This is an open call for cultural butchery and also genocide. And this kind of a speech, when they have got, you know, certain hours to correct this themselves, they're still very adamant that they wouldn't change their views and they're repeating it on national televisions. Oh my God. Oh my God, this is absolutely crazy, and there has to be an FIR and there has to be a proper inquiry. And this should not be misguided by, you know, the concepts of Hinduism that they preach. This is venom. This is pure venom that they are spewing and out. Annapurna ji, aapko lagta hoga ki aap jo bol rahi hain, sab dharm ke log mante hain, aapke khilaf Uttarakhand mein hi FIR hui hai. जहां पर आप धर्म संसद कर रही थी वहीं की एफआईआर हुई है आपके ऊपर, तो कम से कम पुलिस और सरकार आपसे इत्तेफाक नहीं रखती। कोई बात नहीं मैडम, इस एफआईआर से हम डरते नहीं है। कोई बात नहीं सरकार, कौन सी सरकार की बात कर रहे हैं आप? जो संविधान, कौन सा संविधान? हमें एकता मिली क्या? धर्म के आधार पर नियम अलग अलग है, सुविधाएं अलग अलग है, वहां पर आप संविधान की बात करते हो। यहाँ का तो संविधान ही जो आप नहीं मानती भारत के संविधान ही गलत बना हुआ है। आप नहीं मानती भारत के संविधान को, अब आप सरकार और संविधान को भी चुनौती देंगी? जहाँ पर मैडम प्लीज प्यार से सुनिए, देसी भाषा में सुनिए। ये जो महान बैठे हैं, इंटेलेक्चुअल बैठे हैं, विद ड्यू रिगार्ड्स मैं इनको बोलना चाहूंगी कि जिस देश के संविधान में हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई भाई भाई और एकता की बात कही जाती है, वहां पर धर्म और जाति के आधार पर सुविधाएं और नियम अलग अलग क्यों है? एक को 40 बच्चे पैदा करने के लिए जो है राइट है, और एक मैडम एक बच्चे पैदा करने के लिए समस्या क्यों है? एक सेकंड, कानून लग क्यों है? ये ब्रॉड ब्रश, पहली बात तो इंटेलेक्चुअल होना कोई खराबी नहीं है। जो सनातन धर्म के लोग हैं वो भी बहुत इंटेलेक्चुअल होते हैं। ऐसा नहीं है कि सनातन धर्म एक तरफ है और इंटेलेक्चुअलिज्म दूसरी तरफ है। You do not understand Hinduism. Unfortunately, I have to say that on national television, you are too worked up, and unfortunately, you are not speaking about Hinduism. It's a shame. It's a shame that people who actually speak venom on national television, on public platform, are claiming that they stand for Hindu causes. ये लोग जब चाहे तो नमाज सड़क पे पढ़े, हम लोग अपने मंदिर की भी बात नहीं कर सकते, अन्नपूर्णा जी एक सेकंड, ये विक्टिम कार्ड खेलने की जरूरत नहीं है। मंदिर की हर कोई बात कर सकता है और मंदिर का फैसला भी सुप्रीम कोर्ट से आया, आपकी संसद से नहीं आया, कोर्ट से आया, और संसद में होंगे सारे फैसले हमारे देश के अंदर, हर धर्म को लेकर के किसी धर्म संसद में हमारे देश के फैसले नहीं होंगे। हिंदू महासभा ने सबसे पहले लड़ा था। कोई भी धार्मिक इंसान आपके जो व्यूज हैं उनसे
अग्री ना करता है, ना करेगा, ना कर सकता है। हमारे धर्म में कहीं नहीं लिखा है, कहीं नहीं लिखा है कि लोगों को जाकर के मारो। आप महाभारत के कंधे पे रख के अपनी बंदूक ना चलाएं। आपको देखने वाले सैकड़ों लोग हैं जिन्होंने महाभारत पढ़ी है, गीता पढ़ी है, आपने अकेले नहीं पढ़ी है। मैं धर्म गुरुओं का बहुत आदर करती हूँ, पर आप धर्म की बात नहीं कर रही है, माफ कीजिएगा। मैडम ये धर्म की बात नहीं है, ये अधर्म है। संसद है, धर्म की संसद है, हमें किसी की जरूरत नहीं है। हम संतों के अरे कैसे धर्म अधर्म है? मैडम जब मुझे जेल भेजा जाता है जी, और साथ को जो है पकड़ भी नहीं पाते, तब आप नहीं बोलती हैं। अन्नपूर्णा जी, इस देश में तो हमारे देश की संसद की चलेगी, धर्म की संसद की नहीं चलेगी। आप धर्म की संसद की मानिए। आनंद स्वरूप जी, हो गया FIR। जिस तरीके की बातें कही गई थी, ना इस देश का कानून मानता है, ना इस देश के लोग मानते हैं। अच्छी बात है। देखिए, FIR होना अच्छी बात है। देश लोकतांत्रिक, जिसको लगेगा कि हमारे खिलाफ ये साजिश रची गई, वो FIR हुई, उसकी विवेचना होनी चाहिए। हम लोग भी अपना पक्ष रखेंगे वहाँ पे जो बातें वहाँ कही गई हैं। लेकिन मैं ये बात कह रहा हूँ कि हमारी जो सनातन धर्म के लोग हैं, उनको भी अपनी रक्षा की बात, आत्मरक्षा की बात, अपने धर्म प्रचार की बात, अपनी उसकी बात करनी चाहिए। आनंद और करते रहेंगे। हमारी रक्षा करने के लिए, इस देश के हर नागरिक की रक्षा करने के लिए देश का कानून है। कोई ये नहीं कह सकता कि हम रक्षा करने के लिए 20 लाख लोगों को मारेंगे और हम शस्त्रमेव जयते। हम उस देश में रह रहे हैं जहां सत्यमेव जयते की जगह शस्त्रमेव जयते के नारे लगाए जाएंगे। नहीं, हर किसी की रक्षा होगी, पर रक्षा करेगा हमारा देश का कानून, हमारे देश का संविधान। आई एम गोइंग टू लीव इट एट दैट सर। आई डू नॉट वांट टू प्लेटफॉर्म एनी मोर प्रॉब्लमैटिक व्यूज। आई थिंक इट्स क्वाइट क्लियर एट दिस पॉइंट विद दिस FIR हैज बीन फाइल्ड, बट रिमेंबर दिस इज ओनली द फर्स्ट स्टेप। नाउ देयर शुड बी सब्सिक्वेंट एक्शन गिवन दैट पीपल, सम ऑफ द पीपल हु फेस दिस FIR आर ऑल्सो रिपीट ऑफेंडर्स। इट शुड स्टॉप ओवर हियर बिकॉज दिस डिमिनिशेज अस एज अ कंट्री। Thank you very much, both gentlemen and Annapurna Ma, for having joined me on the NewsHour agenda.